हेलो दोस्तों, कैसे हो सब। ये है 4 सीलिंग के कॉप लाइट के एडोप्टर जो 20 एम्पेयर का एडोप्टर है। इससे 3 स्ट्रिप जलेंगी। इसमें एयरजॉस्ट भी लगा हुआ है एक छोटा सा। ये रहा, ये दूसरा एडोप्टर है 20 एम्पेयर का। ये इसी स्ट्रिप पर लगेगा सामने वाली पे, ये कॉप लाइट पे लगेगा ऊपर वाली पे। ये प्रोफाइल के लिए है। ये सीलिंग फैन है आर के। एक ये रहा, एक लग चुका है, एक यहाँ लगेगा।